बेटा, मुझे जुकाम हो गया है रे, मेरे लिए पहाड़ से जड़ी बूटी ला दे। ठीक है माँ। मेरी माँ मुझे आराम से खाने भी नहीं देती। जा रहा हूँ पहाड़ से माँ के लिए जड़ी बूटी लाने, फिर मेरी माँ बहुत खुश हो जाएगी रे। माँ ने मुझसे जड़ी बूटी लाने को कहा था, लेकिन कौन सी जड़ी बूटी लानी है ये तो बताया ही नहीं। एक काम करता हूँ, मैं पूरा पहाड़ ही उठाकर ले जाता हूँ। कौन है वो, कहाँ से वो आया? माँ जल्दी आओ, मैं तुम्हारे लिए पहाड़ लाया हूँ। अरे बाप रे, तू पूरा पहाड़ ही उठा लाया।